हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस वीडियो में। और मैं आपको आज दिखाने वाला हूँ दैत्य सुदन मंदिर, जो हमारे शहर लोनार में ही है। आइए देखते हैं। आज हम बात कर रहे हैं लोनार के दैत्य सुदन मंदिर की, जो भगवान विष्णु को समर्पित एक प्राचीन और रहस्यमयी हेमाड़पंथी शैली का मंदिर है। ये मंदिर अपनी अनोखी वास्तुकला और गर्भगृह में भगवान विष्णु की अनोखी मूर्ति के लिए जाना जाता है। इस मंदिर की दीवारों पर महाभारत, रामायण और कामसूत्र की विस्तृत नक्काशी की गई है।